हम लोग अभी वोल्टास के एसी चेक करने आए थे थोड़ा देर पहले। इसका यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग अभी कैपेसिटर चेंज किए हैं। देख सकते हैं पहले वाला ये जो कैपेसिटर लगा हुआ था इसमें यहाँ पे 25 एम्पेयर लेके मशीन चल रहा था, लेकिन कंप्रेसर इसका ऑन नहीं हो रहा था। अभी तो आप लोग देख रहे हैं वो कूलिंग भी कर रहा है। देख सकते हैं आप लोग पूरा यहाँ पे पाइप भी एकदम पूरा ठंडा कर रहा है। ये देख सकते हैं पूरा पानी पानी आ रहा है और अभी एसी चल भी रहा है और 100% हम लोग नया कैपेसिटर लगा भी दिए हैं। देख सकते हैं तो नया वाला कैपेसिटर लगा दिए, उसके बाद चलना स्टार्ट हो गया और 100% कूलिंग भी कर रहा है। ठीक है।